नाज़रीन, अमेरिका में एक खानदान इस वक्त हैरान और खौफजदा हो गया जब इनके घर के खुले हिस्सों से परिंदे घर में आना शुरू हो गए। जब घर के अंदरूनी रास्ते बंद किए गए तो परिंदों ने चिमनी से जलगार कर दी। अहले खाना ने घर के अंदर 800 परिंदे शुमार किए थे और इसके बाद गिनती बंद कर दी थी। इस मंजर को देखकर इन्हें अल्फ्रेड हिचकॉक की ड्राउनी फिल्म दी बर्ड्स की याद आ गई। खातून ने पुलिस से रब्ता किया तो उन्होंने जंगली हयात के महकमे से मशवरे के बाद कहा कि घरों के दरवाजे और खिड़कियां खोल दी जाएं तो परिंदे भाग जाएंगे। ताहम ये तरकीब भी बेकार साबित हो गई। जब परिंदों ने जाने से इनकार किया तो मजबूरन घर वाले बाहर निकले और वो रात एक होटल में गुजारी। इसके बाद फायर फाइटर की मदद से परिंदों को मुश्किल से बाहर निकाला गया, लेकिन अगले रोज वो दोबारा लौट आए और इस बार भी चिमनी को ही रास्ता बनाया। इसके बाद फायर फाइटर ने चादरों और शीटों से परिंदों को एक जानिब धकेला और इन सबको घर के अकबी दरवाजे से निकाल बाहर किया। ये तमाम परिंदे नकल मकानी करके जनूबी कैलिफोर्निया से आ रहे थे और एक नए घर की तलाश में थे।